नमस्कार दोस्तों, मीडिया अपडेट्स चैनल में आप सबका स्वागत है। आज हम एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक पर बात करने वाले हैं। आज का टॉपिक है दोस्तों कड़ी पत्ते के फायदे, कि कड़ी पत्ता किस प्रकार हमें खांसी, डायबिटीज और एनीमिया और प्रतिदिन त्वचा संबंधी रोगों से बचाता है। दोस्तों, कड़ी पत्ते का उपयोग खासतौर से दक्षिण भारतीय व्यंजनों में किया जाता है, लेकिन मध्य क्षेत्र और महाराष्ट्र में इसका प्रयोग खूब किया जाता है। और हाँ, कड़ी का स्वाद तो इस कड़ी पत्ते के बिना अधूरा ही रहता है, तभी तो इस कड़ी पत्ता कहते हैं। आखिर क्यों आवश्यक रूप में प्रयोग किया जाता है कड़ी पत्ता, तो आइए जानते हैं दोस्तों कड़ी पत्ते के 5 फायदों के बारे में। अगर आप डायबिटीज के रोगी हैं तो कड़ी पत्ता अपने भोजन में शामिल करने पर आप इस समस्या से आसानी से छुटकारा पा सकते हैं। ब्लड शुगर को नियंत्रित करने के लिए यह बहुत ही फायदेमंद है। कफ होने पर, कफ सूख जाने पर या फेफड़ों में जमाव की स्थिति में कड़ी पत्ता आपके लिए बेहद मददगार साबित होता है। इसके लिए कड़ी पत्ते को पीस कर या इसका पाउडर बनाकर शहद के साथ सेवन करें, आपकी खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। आयरन और फोलिक एसिड के बेहतरीन स्रोत कड़ी पत्ता आपके शरीर को आयरन सोखने में मदद करता है और एनीमिया जैसी समस्याओं से बचाता है। रोजाना खाली पेट कड़ी पत्ता और खजूर खाने से बहुत ही लाभ मिलता है। किसी भी तरह की त्वचा संबंधी रोग में कड़ी पत्ता बहुत फायदा करता है। अगर आप बहुत ज़्यादा समय से मुहासे या अन्य समस्या से परेशान हैं तो प्रतिदिन कड़ी पत्ता खाएं और इसका पेस्ट बनाकर लगाएं। आपके मुहासे आपको पता भी नहीं चलेगा कहाँ चले गए हैं। बालों को घना करना हो, काला करना हो या मजबूत बनाना हो तो आप कड़ी पत्ते का प्रयोग कर सकते हैं। इसके लिए नारियल तेल में कड़ी पत्ते को उबालकर उस तेल को बालों में लगाएं और अच्छी तरह से मालिश करें। आपके बाल इतने लंबे हो जाएंगे कि आपसे संभलेंगे भी नहीं। पाचन संबंधी समस्या हो या फिर दस्त लगे हों, कड़ी पत्ते को पीस कर छाछ में मिलाकर पिएं। यह पेट की गड़बड़ी को भी शांत करेगा और पेट के सभी दोषों का निवारण करने में सहायक होगा। तो दोस्तों, ये थे कड़ी पत्ते के फायदे। आगे भी हम आपके लिए ऐसी महत्वपूर्ण जानकारी लेकर आते रहेंगे। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना दोस्तों, ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन भी आपको मिल सके। इसके लिए आपको सब्सक्राइब भी कीजिए और साथ में बेल आइकन को भी दबा दीजिए दोस्तों। अब अपने दोस्त को इजाज़त दीजिए, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।